जादुई जंगल में जानवरों का एक गरुआ चमकते हुए दरख्त के गिरद जमा था, जहां हर पत्ता रोशनी से जगमगा रहा था। अचानक हवा में रंग बरंगी जगनों उड़ने लगे और आसमान पर सितारों जैसी चमक फैल गई। एक हरन ने छलांग लगाई तो उसके कदमों तले फूल खुल उठे और परिंदों की आवाजें मौसीकी बन गईं। सब जानवर खुशी से नाचने लगे, जैसे जंगल खुद जादुई जश्न मना रहा हो। फिर सबने उकठे कहा, अगर आपको ये जादुई लम्हा पसंद आया है तो लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें।